क्या हो रहा है? ओ भाई, ये जेसीबी तो ओके ओके, तुम भी खाओ थोड़ा। ये क्या है, चॉकलेट है क्या? ओके, यहाँ पर इसके सामने क्या है? ओ, कैसे कंट्रोल हो रहा है? देखो, और एक ट्रेन आ रहा है। अरे ओए, ना ना ना, गिर गया यार। तो कोई बात नहीं, वाह, ये रुक गया। अभी चलो चलो चलो। ओ, क्या रहा बेबी है? ये देखो भाई, यहाँ पर बैठ जा तू। यहाँ पर सो जा। और छोटा सा बेबी, वाह। ओके, इसको, ओहे, नो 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 नो, इसको, हाँ, ओहो। पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। ऐसे और वीडियोस देखने के लिए जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और चलो बाय। देखो, हो, वेल्टिंग कार, इसको देखते हैं। अरे वाह, जल्दी सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को लाइक करो। हम इसको उठा के आपको दिखाएंगे। ओ, ट्रैक्टर नहीं, ये तो जेसीबी है रे बाबा। कौन सा है ट्रैक्टर वाला? वाह, एरोप्लेन। और ये देखो, रिमोट, रिमोट की मदद से ये चल। ओह वाह। ओके, तो इनको जाने देते हैं, रखेंगे। और ए वाह, ये देखो, कौन? अरे अरे, यहाँ पर तो मुझे कुछ लग रहा है सोने की तरफ। ओ भाई, ये क्या है? ओहो, मुर्गे ने अंडे दे दिया। अरे भाई, और तू कहाँ से आया यार? तेरे को टैंक लग रहा है। कोई नहीं दोस्तों, हम यहाँ पर लगा देते हैं। ये देखो दोस्तों, हमारा ट्रेन चल रहा। ओके, और ये देखो गाइस, वाह। ओए, तुम दोनों देखो, ये ट्रेन के इंजन और इधर ट्रेन के डब्बे पड़ा हुआ है। चलो कनेक्ट। चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को जल्दी लाइक करो। यहाँ पर क्या मिलता है, चलो देख। ओ, प्लेन, वाह गाइस। ओए, ये तो, जाओ, बहुत बढ़िया, थैंक यू ट्रेन। ओ, ये क्या है? अरे व्हील, चलो चलो चलो। ओ नो, अरे आरसी कार, ये देखो रिमोट है। सब्सक्राइब करो, मैं आपको क्लीन करके दिखाऊंगा। हाथ देखो गंदा। तो इसको ठीक करना पड़ेगा। यहाँ पर देखो, तीनों अरे ओ नो, ये तो खींच रहा है इसको। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, जाओ। अरे बाबा रे, गिरा दिया। इस लग रहा है किसी गाड़ी हो सकता है, किसी गाड़ी का। तुम हट जाओ, यहाँ रुको। ओके, इसमें क्या है? हाँ, जैसे भी, और इससे हम रोड बनाएंगे। और यहाँ पर देखो, सीएनजी को कैसे आगे खींच लिया। ओहो, ओके। ओ, पक्षियों के बच्चे। ओ, इसका मदर वहां पर, चलो। कहा जा रहा है। और ये देखो, ये क्या, डायनासोर। ओके गाइस, ये देखो, हमारा ट्रक रेडी हो चुका है, पानी में गिर जाएगा लग रहा है। चलो इसको भी ऑन करके छोड़ देते हैं। अरे दोस्तों, ये देखो, ये तो क्रोकोडाइल है, इसको पानी